नमस्कार। यह त्रिकुटा चूर्ण या पाउडर है। इसे त्रिकुटा भी कहते हैं, यानी 3 औषधियों को कूटकर बनाया गया। आज इस चूर्ण या पाउडर को बनाना बताएंगे। इस चूर्ण के सेवन से अपच, अस्थमा, खांसी, IBS, थायराइड, कोलेस्ट्रॉल आदि बीमारियां ठीक होती हैं। ये हैं 3 औषधियाँ। इन तीनों को समान मात्रा में लेना है, यानी तौल में तीनों बराबर हों। यह है लैंडी पीपर यानी लौंग पीपर या पिपली, यह है सौंठ यानी सूखी हुई अदरक, और तीसरा काली मिर्च। ये ज़्यादातर किचन के मसालों में मिल जाते हैं। अब इन्हें अलग अलग या इकट्ठे मिक्सी या खलबट्टे में पीस लेंगे। यहाँ अलग अलग पिसी हुई हैं। यह है काली मिर्च पाउडर, इस तरह से बारीक पिसी हुई। दूसरा सौंठ यानी सूखी अदरक, और ये है लैंडी पीपर, इस तरह से पिसा हुआ। अब तीनों को मिलाना है। अब एक साफ सुथरा सूखा एक कांच का जार लेंगे और उसमें डालेंगे काली मिर्च पाउडर, फिर सौंठ, और इसके बाद लैंडी पीपर पाउडर, और अब इसमें ढक्कन लगाकर इस तरह हिलाकर तीनों पाउडर को मिलाना है। वैसे छन्नी से छानकर भी मिला सकते हैं, लेकिन तीखे होने के कारण छानने से झार निकलता है, जिससे छानने वाले को छींके या खांसी आनी शुरू हो जाती है। ये तीनों पाउडर अच्छे से मिल गए हैं, फिर भी इन्हें छन्नी से हम छान लेंगे एक सा करने के लिए। और पीसने के बाद जो इस तरह छोटी गिल्टी सी बन जाती हैं, इसमें उन्हें चम्मच से मसल कर इस तरह छान लेंगे। और बाद में ये मोटा सा हिस्सा जो बच जाता है उसे भी इसमें मिला देंगे। इस तरह यह त्रिकुटा चूर्ण या पाउडर बन गया है। इसकी तासीर गर्म होती है। इसे छोटे चम्मच में 1/4 लें और शहद के साथ मिलाकर भोजन के पहले सुबह शाम लेना चाहिए। इसे कई बीमारियों में और औषधियों के साथ मिलाकर इसका सेवन किया जाता है। धन्यवाद। नमस्कार।